आज का चैलेंज है फ्यूचरिस्टिक कुकिंग। What is that? थिंक हार्ड, थिंक फ्यूचरिस्टिक एंड थिंक फूड। तो बॉस चिलर ने आपको दिया है बी लार्वा। आपका यंत्र ऑफ द डे क्या है? स्टोन। इसमें इंग्रेडिएंट कहाँ है? विनर एक ही होगा। Chef vs. Fridge Season 2, Sundays 8 p.m. on Z Café. Download the Z5 app now.